बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों हमारे पास ये एक एलसीडी टीवी रिपेयरिंग के लिए आया है, जिसे कस्टमर बैटरी के ऊपर 12 वोल्टेज पर चलाते थे, लेकिन 12 वोल्टेज पर चलाते वक्त इन्होंने बैटरी के ऊपर जो ट्यूज़र लगी होती हैं, जो कि चिमटीज़ होती हैं, उन्हें उल्टा लगा दिया, जिसकी वजह से यूनिवर्सल कार्ड डेड हो चुका था और इसे हमने अब रिपेयर किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 12 वोल्ट के जैक को इसके इनपुट सॉकेट में लगाते थे, 12 वोल्ट के इनपुट में, लेकिन बैक साइड से जहाँ पे बैटरी पर ट्यूज़र लगाते थे वहाँ से इन्होंने ट्यूज़र को उल्टा लगा दिया, जिससे कि सर्किट का वोल्टेज रेगुलेटर ड्राइवर डैमेज हो चुका है। अब यहाँ पर हमने सॉकेट की बैक साइड पर, यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने रेक्टिफायर डायोड लगा दिया ताकि उल्टी वायर लगने की सूरत में हमारा सर्किट ऑन ना हो। और इसका आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वोल्टेज रेगुलेटर जो कि स्क्वेल के साथ लगा होता है, जो कि 5 वोल्ट कन्वर्ट करता है, 12 वोल्ट लेके 5 वोल्ट कन्वर्ट करता है, वो डैमेज हो चुका था, उसे हमने निकाल दिया है। और यहाँ पर हमने ये एक्स्ट्रा 5 वोल्टेजेस का सर्किट यहाँ पर लगा दिया, जिसे 12 वोल्टेजेस इनपुट में मिलेंगे, नेगेटिव पॉजिटिव 12 वोल्ट, और आउटपुट में इसी से 5 वोल्टेजेस लेकर हमने इस कोयल के ऊपर लगा दिए हैं, जो कि ये 5 वोल्ट की कोयल है हमारी यूनिवर्सल कार्ड की। हमारे यूनिवर्सल कार्ड 5 वोल्टेजेस पर ऑन हो जाएगा, लेकिन हमारे ऑडियो आईसी को 12 वोल्टेजेस ही चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑडियो आईसी के ऊपर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है 7 और 8 नंबर पिन पर, ये 7 नंबर पिन, और दूसरी ये 8 नंबर पिन पर रेजिस्टेंस लगी हुई है, 56 ओम की रेजिस्टेंस लगाई हुई है। अब 8 नंबर पिन इसकी म्यूट की पिन है, और म्यूट की पिन में जो ट्रांजिस्टर वर्किंग करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एसएमडी ट्रांजिस्टर हैं, जो कि म्यूट की पिन में वर्किंग करते हैं। हमारे इस यूनिवर्सल कार्ड में ऑडियो आईसी की 7 नंबर पिन वीसीसी वोल्टेजेस की पिन है, जहां पर उसे 12 वोल्टेजेस मिलेंगे, जबकि 8 नंबर पिन इस आईसी की म्यूट की पिन है। म्यूट की पिन जैसे ही हम अपने एलसीडी टीवी को स्टैंड बाई मोड से रिलीज़ करते हैं, तो हमारे ऑडियो आईसी के 8 नंबर पॉइंट पर भी 12 वोल्टेजेस ही ड्राइव होते हैं, जो कि इन ट्रांजिस्टर्स के ज़रिए ड्राइव होते हैं। इन ट्रांजिस्टर के ऊपर वोल्टेजेस आ चुके होते हैं। जैसे हम स्टैंड बाई मोड से रिलीज़ करते हैं, तो ये ट्रांजिस्टर आगे वोल्टेजेस को ड्राइव करते हैं, जो कि हमारे ऑडियो आईसी की म्यूट पिन पे वोल्टेजेस 12 वोल्टेजेस ड्राइव कर देते हैं, जिससे ऑडियो आईसी ऑन हो जाता है। अगर म्यूट वाली पिन पे वोल्टेजेस ड्राइव ना हो, तो हमारा ऑडियो आईसी अगर ठीक भी है तो आवाज़ नहीं आएगी हमारे एलसीडी टीवी की। अब यहाँ पर हमारे इस एलसीडी टीवी में वोल्टेजेस नेगेटिव की जगह पर पॉजिटिव और पॉजिटिव की जगह पर नेगेटिव लगने से इस यूनिवर्सल कार्ड का वोल्टेज, मेन वोल्टेज रेगुलेटर जो कि 5 वोल्ट जनरेट करता है, वो भी डैमेज हो चुका है, और यहाँ पर म्यूट के जो ट्रांजिस्टर हैं वो भी वर्किंग बंद कर चुके हैं, जिसकी वजह से ऑडियो आईसी पर 12 वोल्टेजेस तो जा रहे हैं, लेकिन म्यूट के ट्रांजिस्टर जो डैमेज हो चुके हैं वो म्यूट ऑप्शन पर वोल्टेजेस ड्राइव नहीं कर रहे, जिसकी वजह से हमने 7 और 8 नंबर पॉइंट को 56 ओम लगाकर डायरेक्ट कर दिया, आपस में क्रॉस कर दिया है, जिसकी वजह से म्यूट ऑप्शन को भी 12 वोल्टेजेस ही मिल रहे हैं और हमारा ऑडियो आईसी ऑडियो जनरेट कर रहा है। हम यहाँ पर आपको अपने इस एलसीडी टीवी को ऑन करके दिखाते हैं। इस वक्त आप देख सकते हैं कि एलईडी लाइट रेड कलर में ग्लो कर रही है, और रिमोट से स्टैंड बाई मोड पर रिलीज़ करने से एलईडी लाइट ब्लू कलर में चेंज हो जाती है, यानी हमारा जो यूनिवर्सल कार्ड है वो ऑन हो जाता है। दोस्तों इस तरह आप इजीली डेड यूनिवर्सल टीवी कार्ड को रिपेयर कर सकते हैं, एक्स्ट्रा से 5 वोल्टेजेस लगाकर। इस 5 वोल्टेजेस के वोल्टेज रेगुलेटर के ऊपर हमने डिटेल से वीडियो बनाया है कि इन 5 वोल्टेजेस को हम किस किस चीज़ में इंस्टॉल कर सकते हैं, और इजीली अपनी किसी भी चीज़ को जो कि 5 वोल्टेजेस पे ऑन होती है उसे ऑन कर सकते हैं इस वोल्टेज रेगुलेटर ड्राइवर के ज़रिए। हम उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में और इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे, जहां पर आप उस वीडियो को डिटेल वीडियो को देख सकते हैं। और इसी तरह अगर आपके यूनिवर्सल टीवी कार्ड में म्यूट के ऑप्शन पर वोल्टेजेस नहीं आ रहे, तो आप सिंपली उसे बाईपास करके इसी तरीक़ा से अपने ऑडियो आईसी की ऑडियो जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल घंटी को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए, क्योंकि हम अपने इस चैनल पर एलसीडीज, एलईडीज, कंप्यूटर्स की पावर सप्लाई, मदरबोर्ड्स के बारे में वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।